नमस्कार दोस्तों, फिर से एक न्यू व्लॉग में स्वागत है। तो मेरा यूट्यूब चैनल ट्रक लवर देवा तो मेरे चैनल की ओर से आप सभी को राधे राधे। दोस्तों ये देखिए हिमाचल का जो टाटा का 1923 है। तो इस गाड़ी में दोस्तों कोई भी चेंजेस नहीं किया टाटा ने, ना इसका पेलोड बढ़ा है। और इस गाड़ी का दोस्तों बहुत ही मॉडल आता है। जैसे डेक लेंथ में आपको 22 फीट 24 फीट 28 फीट 30 फीट 32 फीट। और इसमें जैसे दोस्तों ये 230 HP का, तो 19-21 भी आता है, 19-18 आता है, 19-23 आता है। जैसे पहाड़ी इलाका में अच्छा इंजन दमदार चाहिए तो उसके लिए आप 19-23 में जा सकते हो, क्योंकि 230 HP का इंजन मिल जाता है इसमें दोस्तों। और जैसे आपको प्लेन रोड में चलना है तो 19-21 ले सकते हो, 19-18 ले सकते हो। तो टाटा ने भी दोस्तों अपना हर एक कस्टमर के हिसाब से सोच के गाड़ियाँ तैयार करते तो, और हर एक डेक लेंथ में गाड़ियाँ तैयार करते, जैसे कंपनी को हर कस्टमर का ज़रूरत का हिसाब से गाड़ियाँ तैयार करते। तो दोस्तों इस साइड भी खड़ी है, देख सकते हो टाटा का 4932, जो गाड़ी चेंजेज होकर 2026 में आया, पेलोड बढ़ा के 1.25 टन की। तो ये गाड़ी है 4932, बिहार की गाड़ी दोस्तों, हिमाचल की गाड़ी है, जो पहाड़ी इलाका में चलने के लिए टाटा का 1921 बेस्ट गाड़ी होता है। और वहाँ क्या है दोस्तों, छोटी गाड़ी ज़्यादा चलता है, लंबा गाड़ी चलने का सड़क नहीं है। हिमाचल, आसाम, कश्मीर वगैरह में तो 22 फीट 18 फीट 20 फीट का चेसिस उन लोग ज़्यादातर लेते हैं। और दोस्तों जो 6 टायरा से लेके 6 टायरा गाड़ी में कोई भी चेंजेस नहीं किया है दोस्तों। बाकी जो 10 टायरा से 16 टायरा तक हर गाड़ी चेंजेस किया है। जैसे दोस्तों ये 4932 है, तो ये टैंकर एप्लीकेशन के लिए आया था। और दोस्तों ये देखिए पहले जो आता था 28-23, तो अभी दोस्तों उसको 30-23 कर दिया कंपनी ने इसमें भी आपको 1.8 टन का पेलोड ज़्यादा दिया है। तो जैसे आपका 16 टायरा गाड़ियों में चेंजेस किया है, तो इसमें भी आपका जो पीछे लिप स्प्रिंग का चेंजेस करके दिया, एक्सेलो का पोजीशन चेंजेस करके पेलोड ज़्यादा दिया है। तो इसका भी आपको दोस्तों 22 फीट 28 फीट 30 फीट 32 फीट 24 फीट, तो इसका भी 5 डेक लेंथ में गाड़ियाँ आता है। तो आपका हिसाब से आप कर सकते हो। और दोस्तों जो 23 है, तो इसका भी दोस्तों लिफ्ट लिफ्ट एक्सेल वाला भी आप ले सकते हो। जैसे आपका गाड़ी एक साइड सिंगल चलना है, खाली चलना है, एक साइड पेलोड लेके चलना है, तो उसमें आप लिफ्ट एक्सेल वाला भी ले सकते हो दोस्तों। जो 6 जब गाड़ी खाली चलेगा 6 एक्सेल में चलेगा, जब लोड लेके चलेगा तो 10 टायरा में चलेगा, तो उसके लिए आप लिफ्ट एक्सेल वाला ले सकते हो। और बाकी दोस्तों देखिए दोनों गाड़ी में सेम चेंजेस किया है। जो 4932 में कमानी का पोजीशन जो चेंजेस किया है, लिफ्ट स्प्रिंग में चेंजेस किया है दोस्तों, पहले से मुकाबले बहुत ही हैवी दे दिया। और पहले जो दोस्तों खाली गाड़ी अब बैक लेने से स्लिप होता था, थोड़ा उभर खबर जगह में गाड़ी स्लिप होता था, तो वो चीज़ दोस्तों टाटा ने पूरा हटा दिया। और दोनों ही गाड़ी में देख सकते हो बहुत ही हैवी लिप स्प्रिंग दिया है, और आगे पैराबोलिक लिप स्प्रिंग। और दोस्तों टाटा ने 10 टायरा में भी आगे देख सकते हो गाड़ी को बहुत ही ज़्यादा कमानी में चेंजेस करके गाड़ी का बैलेंसिंग का काम कर दिया। 16 टायरा में भी देख सकते हो दोस्तों। तो ऐसे वीडियो को और जानकारी के लिए मेरे चैनल को लाइक एंड फॉलो सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद दोस्तों।